बहुत सारे गुणों के खान है ये लेमन कोरिएंडर सूप। आप अगर इसे बना के रोज़ 1 कप पीते हैं तो खांसी जुकाम तो होगा नहीं, और अगर हो गया है तो आप पीजिए रोज़ 1 कप। 2 से 3 दिन में आपके कॉफ कोल्ड की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, गारंटी है। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। इसके लिए मैंने एक पैन में 2 टीस्पून घी ले लिया और खूब महीन कटे हुए लहसुन ले लिए मैंने। तो उसको भून लेते हैं। लहसुन थोड़ा ज़्यादा ही रखें। और ये अदरक है महीन कटे हुए, बहुत बारीक काट के हमें लेना है ये सब चीज़ें। तो उसको भी थोड़ा सा चला लेते हैं इसमें। और बारीक कटे हुए इसमें 2 टेबल स्पून के करीब प्याज भी ले लेते हैं। अदरक और लहसुन जो था वो 1 टेबल स्पून मैंने लिया था, 1 टेबल स्पून। प्याज को मैंने 2 टेबल स्पून लिया है। तो इसको थोड़ा सा भून लेते हैं इसमें। और अभी ये गिलास से, नॉर्मल गिलास है पानी पीने वाला, उससे 2 गिलास मैंने पानी डाला है। आप चाहें तो वेजिटेबल स्टॉक भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये डाल के इसको थोड़ा बॉयल लेते हैं इसमें। ये नमक डाल दिया मैंने, और ये बहुत सारी कटी हुई हरी धनिया। थोड़ा सा टेस्ट के लिए सोया सॉस डाला, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैंने बस टेस्ट के लिए हल्का सा डाला है, 1 छोटा टीस्पून। और ये छोटा ½ टीस्पून के करीब मैंने चिली सॉस। तो ये सॉसेज आप अवॉइड कर सकते हैं। चला लेते हैं इसको अच्छे से। और ये है नींबू का रस। तो ये करीब बड़ा 1 टेबल स्पून है। तो खटास आप अपने हिसाब से रखें। इसको अच्छी तरह से बॉयल ले लेते हैं। और ये है काली मिर्च का पाउडर। तो गैस ऑफ करने के थोड़ी देर पहले आप ये काली मिर्च का पाउडर डालें और मिक्स कर लें अच्छे से। तो ये तैयार है हमारा लेमन कोरिएंडर सूप। आप बना के इसे ज़रूर पीजिएगा, आपको बहुत आराम मिलेगा। और अगर पहले से आप पिएंगे तो आपको कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम होगी ही नहीं, और होने के बाद पीजिए तो बहुत जल्दी आराम मिलेगा आपको। तो फिर चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। देखते रहिए ग्लोबल देसी रसोई विद शालिनी। बाय।